अगला प्रश्न है सर आपसे, यदि किसी व्यक्ति को सामान्य सर्दी खांसी हो या हाथ पांव में दर्द हो तो क्या उसे भी टेस्ट करवाना चाहिए? देखिए, निश्चित आप आज की तारीख में ये मान के चलें, दिमाग में अच्छे से बिठा लें कि कोई भी एबनॉर्मल लक्षण है तो मुझे जांच करानी चाहिए। जांच करा के अपने आप को आइसोलेट कर लेना चाहिए। इसका कारण ये है कि अगर मुझे कोविड या कोरोना का इन्फेक्शन है, भले ही मुझे कोई तकलीफ ना हो, पर मैं 10 या 20 अन्य लोगों को अगर मैंने संक्रमण दे दिया अगले 4-5 दिन या 10 दिन के अंदर, तो उनमें कोई 1-2 सीरियस होकर अपनी जान से हाथ धो बैठ सकता है। तो इस चीज को रोकने के लिए हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपनी जांच कराएं और आइसोलेट हो जाएं। तो टेस्ट एंड आइसोलेट ये बहुत बड़ी प्रक्रिया है जो हमारा समाज के प्रति कंट्रीब्यूशन है। हम टेस्ट कराने के लिए निसंकोच आगे आएं और हम अपने आप को आइसोलेट कर दें। अगला प्रश्न है सर आपसे, कोरोना पॉजिटिव होने की स्थिति में किन किन बातों का ध्यान रखना है और किन बातों से परहेज करना है? देखिए, कोरोना पॉजिटिव अगर मेरे हाथ में मेरी रिपोर्ट आ गई तो बिल्कुल ना घबराएं। अगर मुझे कोई कोमॉर्बिडिटी है, मुझे कोई तकलीफ है, तो उसका डॉक्टर से डिस्क्लोजर करें प्रॉपर, ताकि उसको प्रॉपर केयर कर सकें। यदि किसी व्यक्ति का डायबिटीज, ब्लड प्रेशर या हार्ट डिजीज अनकंट्रोल्ड है या कोई और बीमारी है जो अनकंट्रोल्ड है, तो वो व्यक्ति इम्यूनिटी की कमी की वजह से ज्यादा तेजी से ग्रस्त हो सकता है बीमारी से। अन्यथा मुझे अपने लक्षणों पर निगाह रखनी है। पल्स ऑक्सीमीटर अपना पास में रखना है। सैचुरेशन, पल्स रेट, टेम्परेचर, इसका चार्ट बना के रखना है। इसमें क्या फ्लक्चुएशन आ रहा है उसको नोट करना है और अपने चिकित्सक से मार्गदर्शन लेना है। दवाई स्पेसिफिक कोरोना के लिए कुछ भी नहीं है। मैंने शुरू में कहा जैसे कि ये अपना जो सपोर्टिव ट्रीटमेंट है हमें वो चालू कर देना है। अगर हमें बुखार आ रहा है तो बुखार की गोली, कमजोरी आ रही तो ताकत की दवा, हड्डी में मसल्स में दर्द हो रहा है तो कैल्शियम, विटामिन और विटामिन सी, ये सब चीजें हमारी इम्यूनिटी के अंदर मॉडिफिकेशन में मदद करती है। ये इसका कोरोना से डायरेक्ट कोई लेना देना नहीं है। कोरोना के लिए स्पेसिफिक कुछ दवाइयां हैं जो पर्टिकुलर कुछ मरीजों के लिए बनी है। हर मरीज को वो लेने की आवश्यकता नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट है पॉजिटिव एटीट्यूड। अपने आप में घबराहट होगी तो हमारे लक्षण कई तरह के आने लगेंगे, जिसके लिए कई अनशन दवाइयां दी जाएगी। इससे बचने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है पॉजिटिव एटीट्यूड, अपना ऑब्जर्वेशन, केयरफुलनेस, और हम दूसरों से अलग रहें। ये फिर मैं बात करूंगा ताकि हम अपनी जिम्मेदारी से दूसरों को इन्फेक्शन देने से रोक सकें।